बंदरों की भीड़ के बीच में अगर योगी आदित्यनाथ को बैठा दिया जाए तो वो भी बंदर ही लगेंगे, ऐसा कहना है अखिलेश यादव का। अखिलेश यादव का ये बयान तब आया है जब एक चुनावी रैली में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जो हैं योगी आदित्यनाथ, उन्होंने कहा कि पप्पू, टप्पू और अप्पू ये तीनों किसी काम के नहीं है। पप्पू मतलब राहुल गांधी, अप्पू मतलब अखिलेश यादव, टप्पू मतलब तेजस्वी यादव। इस बयान को लेकर अब दोनों ही पक्षों के बीच में सोशल मीडिया पर काफ़ी गर्मा गर्मी चल रही है। इस पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर बताइए।